मैं ये बनाना ले लेती हूँ और दोनों साइड में से मैं किसी एक साइड पर लगा लेती हूँ। चलो मैं इसके अंदर लगा तो लिया, चलो मैं इसको खाकर भी देख लेती हूँ। अरे लगता है मुझे चॉकलेट मिला है, ये तो बहुत ज्यादा टेस्टी है, मुझे तो मजा आ गया इसे खाने में। अरे छोटी ने तो देखा नहीं कि मैंने देख लिया था कि किधर साइड चॉकलेट रखी हुई है। अब मैं भी उधर साइड लगा कर खाऊंगा। चलो मैं भी उधर ही साइड लगा लेता हूँ। चलो मैंने इसके अंदर लगा तो लिया है। अरे ये देखने में तो टेस्टी लग रहा है। चलो मैं इसको खाकर भी देख लेता हूँ। अरे ये क्या, ये तो रबड़ का बना हुआ है। मेरा तो पूरा दिमाग खराब हो गया। अरे भैया आपके साथ तो बहुत गंदा वाला मजाक हो गया।